स्वास्थ्यवर्धक ज्ञान चैनल के द्वारा आज हम आप लोगों को खांसी, जुकाम, सर्दी का टेबलेट बनाने सिखाएंगे कि आप घर पर कैसे ये टेबलेट बना सकते हैं। ए, आप मैं लखनलाल वैद्य आप लोगों को सिखाऊंगा कि घर पर कैसे टेबलेट बनाए जाते हैं खांसी, जुकाम, सर्दी, श्वास रोग के लिए। आइए हम अब उन सामानों के बारे से बताने जा रहे हैं कि किन किन सामान से इस औषधि को टेबलेट के रूप में तैयार करें। जैसे गोली के रूप में जैसे मेडिकल में मिलता है, उसी तरह आप उसको घर पर उस औषधि को कैसे खांसी, जुकाम, सर्दी, श्वास रोग का दवाई बना सकते हैं, हम आप लोगों को वो बताएंगे। आप इस वीडियो को आप पूरा लगातार देखते रहिए और अच्छा लगे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कीजिए। हम आप लोगों को एक अद्भुत ऐसी टेबलेट बनाना सिखाएंगे जिसे गोली के नाम से जाने जाते हैं। आप खांसी, जुकाम, श्वास रोग को एकदम से पुराने, नए से नए से को सबको ठीक कर सकते हैं। आइए हम स्वयं आप लोगों को बनाकर दिखाएंगे थ्रू ये औषधि। ये है सोंठ, इसमें चूर्ण डाला है हमने, पिपरा चूर्ण डाला है इसमें, और काली मिर्च चूर्ण डाला है इसमें, और बच चूर्ण डाला है इसमें, और जायफल चूर्ण डाला है इसमें। इसको और साथ में मुलहठी का चूर्ण डालेंगे और इसमें अमृत धारा डालेंगे। और इसका जो आप लोगों को खांसी का जो काढ़ा बनाना सिखाए हैं, उसी का ये देखिए, ये काढ़ा हमने इसे तैयार किया है। इसी में इस गोली यानी टेबलेट को बनाएंगे। इसका आप खुद इसको बनाना आप लोगों को सिखाएंगे कि इसे कैसे बनाए जाते हैं। हमने अब इसकी मात्रा बताते हैं। जैसे 10 ग्राम हमने सोंठ लिया, 10 ग्राम काली मिर्च लिया, 10 ग्राम पिपरा लिया, 10 ग्राम बच लिया, 5 ग्राम जायफल लिया और 20 ग्राम मुलहठी लिया है। और इसमें 5 मिली लगभग हमने इसमें अमृत धारा मिलाना है और इसे उस काढ़ा में मिलाकर इसका टेबलेट बनाना है, गोली बनाना है। जैसे इसे देखिए, इसी में बनाना है। इसका मात्रा हमने आप लोगों को बता दिया है। अब हम इसके कैसे बनाना है उसके बारे से तो बता दिया। अब इसको मिलाना है, हमने मिला रहे हैं। हम अब इस सब को मिला रहे हैं। अब इसको अच्छी तरह से इसको हम एक में मिला लेंगे। जैसे इसे अच्छी तरह मिला रहे हैं, अच्छी तरह इसको एक में अच्छे से इसको फेंट कर एक खांसी, जुकाम और श्वास रोग के लिए भी बहुत बेहतरीन औषधि है ये। आप जरूर इसी तरह आप अपने घर में जरूर बनाइए और खांसी, सर्दी को ठीक कीजिए। देखिए ये औषधि, ये देखिए। ये अच्छी तरह से एक में मिल गया है। अब इसे आप बट्टी बना सकते हैं, छोटे छोटे गोली बना सकते हैं। अब जैसे आप इसे आप इसको अच्छी तरह से थोड़ा सा और या करेंगे। देखिए ऐसे ही आप लोग घर पर गोली बनाकर इसे सुखाकर रख सकते हैं। आप लोगों को इसके बारे से हमने बताया है, आप इसका यूज जरूर कीजिए। आप अपने खांसी, सर्दी, जो जुकाम है उसे, आप श्वास रोग है उसे जड़ से ठीक कीजिए। ये महा औषधि बटी गोली है, ये बहुत ही चमत्कारी और दिव्य औषधि ये है, क्योंकि ये इसमें आप लोगों को बताया है कि
सोंठ है, पिपरा है, काली मिर्च है, बच है, मुलेठी है। और इसमें आप लोगों को बताया था कि अमृत धारा, जैसे अमृत धारा आप लोगों को बनाना, अमृत धारा तो ज़रूर इसको आप लोगों को बताएंगे बनाकर, कभी भी आप लोगों को ज़रूर बताएंगे। आप देख लिए इसी तरह आप अपने घर में, जैसे छोटे बच्चे के लिए आप बना रहे हैं, हल्का ये छोटा है देखिए, और बड़े के लिए देखिए हमने एक बड़े उम्र के लिए बड़े साइज बनाया है थोड़ा सा, और सामान्य उम्र का है उसे सामान्य उम्र के हिसाब से आप अपने घर में जैसे ही उम्र है उसके हिसाब से आप इस बटी को बना सकते हैं, और अपनी जो रोग है उसे दूर कर सकते हैं। इसे 100% ये शुद्ध आयुर्वेदिक अपने घर में ही बन गया है ये। इसका उपयोग आप ज़रूर कीजिए। आप लोगों को घर पर ही खाँसी, जुकाम, सर्दी, श्वास रोग का गोली बनाने सिखाया है। आप लोग घर पर बनाएँ और अपने जो रोग है अपने परिवार की, अपने छोटे बच्चे की या आपके स्वयं की, आप उसे बिल्कुल ठीक कर सकते हैं, क्योंकि मौसम के हिसाब से इसका ज़रूरत हर हमेशा पड़ता है, और आप लोग ज़रूर इसका यूज़ कीजिए।